बनाया जा रहा है। दिखाने वाला हूँ चिकन कैसे काटते हैं, आप देख लो। ये पोर्ट अलग अलग होता है, ये वेज नॉन वेज सबका पोर्ट अलग होता है। आप देख लो ये काट रहे हैं चिकन, इधर पूरा होल चिकन रखा हुआ है और ये होने वाला है अपना चिकन पीसेस। मसाला वगैरह पड़ा हुआ है, कितने वेराइटीज का मसाला है आप देखो। कि जो भी है मतलब सही पार्ट्स नहीं होते वो सारे काट के हटा दिए जाते हैं। जो भी चर्बी है ना उसको हटा देते हैं। जो भी चर्बी वगैरह होता है ये सब हटा दिया जाता है इसमें से, और उसके बाद जो अच्छे पीसेज होते हैं वो हम रखते हैं अपना स्टोर करके। टाइम यहाँ देख सकते हो कुछ और बनाया जा रहा है, अलग मसाला बिरयानी बनाया जा रहा है, आप देख सकते हो। तो सारी चीज़ें चलती रहती है, ये किचन है, सारी चीज़ें एक साथ होती रहती हैं।